me, Khushi. Welcome or welcome back to my channel. If you're new here, please go down and hit the subscribe button. Thank you so much for coming. So for today's video, I am going to do a makeup haul. So back then, I did not used to do any makeup. मैं क्रीम लगा लेती थी एंड दैट्स गुड टू गो. बट नाउ एज आई एम गोइंग इन टू कॉलेज सो आई एम एक्सपेरिमेंटिंग विद न्यू स्टाफ एंड आई केम अप विद वेरी गुड क्वालिटी स्टाफ फ्रॉम नायका पर्पल एमेजॉन एनी वन मीशो. सो विदाउट एनी फर्दर डू लेट्स गेट स्टार्टेड. ओके सो हियर इज दिस बिग बॉक्स फुल ऑफ स्टाफ एंड आई एम सुपर एक्साइटेड टू शो यू ऑल टू ऑल द गर्ल्स आउट देयर हु आर एंटरिंग द कॉलेजेस और हु आर स्टार्टिंग द जॉब्स. This is going to be very helpful for you all. The very first thing I come across, which one should we start? Okay, let's start with a primer. This is the primer by Malio and it is their cream based primer, but it gives a dewy finish. And when you spread it, it gets absorbed easily in the skin and gives you a sheer glittery glow. The next product is a concealer palette. This I got from Meesho. It looks like this. Here is the color corrector, then a concealer, then contour. So I don't use this much. My mother uses it. So ye unke liye. मैं इन सब के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी. सो इन केस यू वांट टू बाय इट यू कैन टेक दैट लिंक एज अ रेफरेंस. द बेस्ट परचेज दिस ब्यूटी ग्लेस पैलेट, द कलर बोर्ड पैलेट. वेट, आई विल शो यू. It is such a great deal. I would suggest you to go for it. My mother has been so happy ever since I got her this palette. Like she creates so much looks with it. आप देख सकते हो इसकी finger pigmentation ही कितनी ज़्यादा है and जब मैं इसको swatch करती हूँ तो so pigmented. So guys, please go and take this opportunity. Don't miss the opportunity. Go and buy it. The next thing I ordered for my mom is L'Oreal Paris Magic Retouch. This basically you need to obviously shake it and then you spray it wherever you got grey hairs. Like apni mothers ke liye lo and if there are people watching out there, you can literally spray it on your hair jahan pe bhi grey hair hai aur ye usko black kar leta hai ya brown kar leta hai, whichever shade you take. So jab tak aap next hair wash nahi karoge ye टिका रहेगा, आपके बाल वापस से ग्रे नहीं लगेंगे. द नेक्स्ट थिंग आई हैव इज द नेल पेंट. आई हैव दीज टू कलर्स फ्रॉम अर्बन कलर. द वेरी फर्स्ट थिंग आई लाइक अबाउट दीज नेल पेंट्स इज दैट दे आर सुपर सुपर ड्यूरेबल. बहुत देर तक चलती है, चिप नहीं करती है बिल्कुल भी. कई नेल पेंट्स होती है ना, लगाती है अगले दिन चिप करनी शुरू होती है. नॉट एट ऑल, दीज आर वेरी गुड. पिंक एंड ऑरेंज. I got some few other nail paints as well. These two nail paints I got from NY Bay, fluorescent pink and this mauve color. These are also very good. I haven't tried this one yet. Actually, I ordered this for my mother. I haven't tried it, but I did try this one. This is very cute. This was a combo of two liners, black eyeliner and blue eyeliner. So this is the best in the affordable range. Get 9 ml quantity and that too at a price of 120-110. So this is very I ordered this mascara, Maybelline Colossal Mascara. This mascara is worth the hype. It is such a great mascara and you just apply it on your lashes and it gives you the look of the falsies. But thoda sa na out of the comfort zone jaake ek blue mascara bhi order kiya hai. Oh, putha pakad liya. This Lakme Iconic Blue Mascara and I just wore it once. I am a huge fan of this mascara. सच में मुझे बहुत पसंद आया ये mascara. मैं इसके बाद ना अपनी एक picture insert करूँगी जिसके अंदर मैंने ये mascara लगाया हुआ. The next thing I've ordered is a highlighter palette, highlighter and bronzer palette. This is again from my mother because my mother loves highlighter. तो ये उनके लिए है. Okay, so here you go. बहुत अच्छे हैं. बाकी मुझे थोड़ा सा लगता है कि ये थोड़ी सी इसके अंदर ना चंकी ग्लिटर पार्टिकल्स हैं, बट कोई नहीं, इट वर्क्स. अच्छे हैं लगते हैं. नेल पेंट रिमूवर, दिस इज़ बाय NY Bay. दे आर इरेजिंग डुअल टोन. दिस वॉज वेरी चीप, ट्रस्ट मी. और मैंने सेल में लिया था तो मुझे और बहुत अफोर्डेबल पड़ा. आई गॉट दिस NY Bay डुओ. ये बहुत छोटू सा है बट दिस इज सो क्यूट. ये कलर इतना प्यारा है. एक्चुअली इट मैचेस मी राइट नाउ. एक जगह नेल पेंट है, एक जगह टॉप कोट है. एंड यू वॉन्ट इमेजिन, आई जस्ट गॉट दिस फॉर अबाउट 50 or 60. तो ये छोटा सा है, लाइक मेरी पिंकी फिंगर्स इतना है. दिस इज अ बीबी क्रीम अगेन बाय अर्बन कलर. आई डोंट यूज इट मच, मेरी मम्मा यूज करते हैं. बाकी कुछ ज्यादा खास मुझे लगा नहीं है अभी तक.
नॉर्मल बीबी क्रीम की तरह, सो यू कैन गिव दिस अ ट्राई, ना भी दोगे तो चलेगा। अब आगे जो चीज़ मुझे पसंद है लगाना, आई एम अ ह्यूज ह्यूज फैन ऑफ आई लाइनर्स एंड काजल्स। मुझे मैं मतलब जब भी कहीं पे जाना होता है मैं बेस बिल्कुल भी नहीं करती हूँ, बस आईज पे फोकस करती हूँ, बिकॉज मुझे आईज को इनहेंस करना बहुत पसंद है, दैट्स माई मेकअप। ओके, तो आई गॉट दीज फोर काजल्स एंड आई पेंसिल्स, ब्लैक, ग्रीन, ब्लू एंड गोल्डन। फर्स्ट इज बाय अर्बन कलर अगेन, दिस इज देयर काजल, एंड ट्रस्ट मी अगर आप काजल के लिए इन्वेस्ट कर रहे हो, जस्ट इन्वेस्ट इन दिस काजल एंड यू आर गुड टू गो। दिस इज सच अ ग्रेट काजल, मतलब एक स्वाइप में ही आपको इतना ब्राइट ब्लैक मिलता है, एंड देन इट स्टेज फॉर लॉन्ग, इट्स स्मज प्रूफ, इट्स वाटर प्रूफ ऑल्सो। ये मैंने अभी ज्यादा प्रेशर भी नहीं लगाया, तो ये मुझे बहुत अच्छा लगा। सेकेंड इज दिस फ्रॉम ब्लू हेवन, दिस इज ग्रीन काजल, एंड देन दिस इज टेक वर्की का ब्लू कलर का काजल। ये मुझे बहुत बहुत अच्छा लगता है, मैं अभी रिसेंटली एक पार्टी पे गई थी, वहाँ पे मैंने ये काजल लगाया था अपने अंडर वाटर लाइन पे, एंड ब्लू मस्कारा द लैक्मे आइकॉनिक, एंड द आईज वर लुकिंग सो ब्यूटिफुल। उपसी, वीडियो बंद हो गई थी। बस हमारे पास दो प्रोडक्ट्स ही रह गए लास्ट के, तो नेक्स्ट इज दिस क्लेंजर, टोनर एंड मेकअप रिमूवर फ्रॉम शलोका। दिस यू कैन गेट ऑन अमेजोन और मोदी की, मुझे ये प्रोडक्ट बहुत पसंद है। लाइक यू जस्ट पुट इट ऑन अ कॉटन एंड जस्ट डू लाइक दिस, सारा मेकअप रिमूव हो जाता है एक ही बार में, एंड ऑल्सो इट गिव्स अ हाइड्रेटिंग टोन टू योर स्किन। देन द लास्ट थिंग इज दिस बेबी वाइप फ्रॉम बेबी स्पा। है तो ये बेबी वाइप्स वाइप्स, बट आई यूज दिस एज माई मेकअप रिमूवर और मे बी जस्ट टू क्लीन माई फेस, क्योंकि मुझे ये बहुत जेंटल लगती है, तो मैं यही यूज़ करती हूँ, मैं और कोई मेकअप वाइप्स नहीं यूज़ करती हूँ। आई गो फॉर दिस। सो इफ यू वॉन्ट मी टू डू कॉलेज सॉर्ट ऑफ लुक, मतलब गो टू लुक, तो मुझे ज़रूर बताना कमेंट्स में, आई वुड लव टू डू दैट। मैंने अभी तक, मैं कॉलेज मेरा स्टार्ट नहीं हुआ है, बट मैंने अपने दिमाग में ना एक सीन बनाया है कि मैं कैसे कॉलेज के लिए रेडी होंगी, तो इफ़ यू वॉन्ट दैट जस्ट लेट मी नो इन द कमेंट्स बिलो, आई वुड लव टू डू दैट। एंड ऑल्सो इफ यू वॉन्ट टू सी मोर हॉल्स लाइक दिस, अगेन कमेंट्स में बता दो, पता लग जाएगा मुझे, या मुझे DM कर दो, तो मैं उस तरह की वीडियो बनाऊंगी। सो दैट्स इट फॉर दिस वीडियो, आई होप यू लाइक दिस वीडियो, प्लीज डोंट फॉरगेट टू लाइक, शेयर एंड कमेंट ऑन दिस वीडियो। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, डू फॉलो मी ऑन माई सोशल्स एंड सब्सक्राइब दिस चैनल। थैंक यू।